तो हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सबका एक और नए वीडियो में स्वागत है। आई होप आप लोग बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया ही रहना। तो कल के वीडियो में आपने देखा ही होगा कि मैंने आपको बोला था कि हम वाटरफॉल देखने जाने वाले हैं और आपको भी दिखाएंगे। तो अभी हम वाटरफॉल देखने के लिए ही निकले हैं। तो मेरे साथ है, हम 3 लोग हैं, मैं और रोहन भाई और एक भाई है पंकज भाई। तो अभी हम यहाँ से जाएंगे ऑफ रोडिंग करते हुए। बहुत ही आगे जाना है, अभी 10 किलोमीटर शायद होगा। वहाँ तक बाइक तो नहीं जाएगी, बाइक रख के चल के जाना पड़ेगा, बहुत बहुत चलना पड़ेगा। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, अभी हम निकलते हैं यहाँ से। तो गाइस, आप देख सकते हो बारिश हो रही है बहुत ही तेज, और हमको जाना है इस नदी के उस पार। तो वो भाई चेक करने गया है कितना गहरा है। अगर बाइक निकल सके तो बाइक लेके जाएंगे। इन दोनों ने रेनकोट पहना है, लेकिन मैंने नहीं पहना क्योंकि मैं रेनकोट भूल गया हूँ। मांडवी ही है रेनकोट। वो भाई बोल रहे हैं कि बाइक निकल जाएगी, लेकिन अब थोड़ा बारिश कम होने देते हैं, उसके बाद बाइक निकालेंगे। कुछ भी हो जाए, लेकिन आज वाटरफॉल देख के ही आएंगे। धक्का लगाना पड़ेगा। तो गाइस, अभी हमने आधा रास्ता क्लियर कर दिया है। अब यहाँ से कितना जाना है वो तो नहीं पता। आई थिंक 5 या 7 किलोमीटर जितना यहाँ से जाना है अभी बाकी। तो अभी आगे बढ़ते हैं। रास्ते में कितना स्ट्रगल किया वो तो आपने देखा ही होगा वीडियो में। यहाँ वहाँ इतनी ऑफ रोडिंग, धक्का मारना पड़ा, बाइक को वाटर क्रॉसिंग करवानी पड़ी। बहुत ही मेहनत करी, बहुत ही स्ट्रगल करा। तो अभी आगे जाते हैं और आपको जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे हम आपको दिखाएंगे। तो चलो गाइस। थोड़ा आगे आके यहाँ पे एक छोटा सा वाटरफॉल दिखा है हमें, ज़्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा फिसलन भरा है। ऊपर से अच्छे से नहीं दिख पाएगा, लेकिन हम ट्राई करेंगे आपको अच्छा व्यू दिखाने के लिए। ये देखो, ऐसा रास्ता है फिसलन भरा। ये तो अभी शुरुआत है, आगे आगे देखना कैसे कैसे वाटरफॉल आते हैं।
ऐसा भाई का कहना है। वो भैया गांव में ही रहते हैं और हम मांडवी में रहते हैं, आपको पता ही है, इसलिए सारे रास्ते उन्होंने देखे हुए हैं, हमको तो कुछ पता नहीं। इतना खास वाटरफॉल नहीं है, ये बहुत ही छोटा है और आपको दिखाने के लिए नीचे उतरना पड़ेगा और यहाँ से नीचे उतरना है बहुत ही रिस्की, तो हम रिस्क नहीं लेना चाहते गाइस। अगर डिस्कवरी वाले हमको भी पैसा दे तो शायद उतर सकते हैं, लेकिन हम उतरना नहीं चाहते। ये देखो छोटा सा वाटरफॉल है, हमारे पास सिर्फ थोड़ा सा टाइम है, शाम तक का टाइम, तो यहाँ पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, आगे बढ़ते हैं अभी, क्योंकि ये बहुत ही छोटा वाटरफॉल है और नीचे उतर भी नहीं सकते। तो अभी यहाँ से जाते हैं और ज़्यादा बारिश अगर हो गई तो हमको थोड़ी सी मुश्किल पड़ सकती है, इसलिए यहाँ से अभी निकलते हैं। अभी ये है रास्ता, यहाँ से सीधा जाना है, तो अभी आगे आपको मिलते हैं गाइस। तो फाइनली बहुत ही स्ट्रगल करने के बाद हम पहुंच चुके हैं। अभी वो रही अपनी बाइक और ये रहे हम, तो यहाँ से अभी जाते हैं आगे वाटरफॉल के पास। गाइस लेट्स गो। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, मेरी हिंदी थोड़ी कमज़ोर है, आप समझ सकते हो, थोड़ा एक दो शब्द थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। मैं गुजरात से हो और हम खास गुजराती बोलते हैं, अपनी हिंदी खास इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन थोड़ा एडजस्ट कर लेना गाइस। तो ऐसा रास्ता है गाइस, चेक करो। और गाइस ये वीडियो में आवाज़ आ रही है थोड़ी सी अजीब आवाज़, वो मेरे चप्पलों की आवाज़ है, तो आप इस आवाज़ को इग्नोर मारना गाइस। इस रास्ता भी नहीं, कहाँ से ले जा रहा है ये भाई हमको, इसका आप रास्ता बोलोगे गाइस? शायद हम पहुँच ही गए हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। अरे यार बारिश बहुत ही तेज़ हो गई। जब हम घर पे रहते हैं ऐसे ही तब इतना अच्छा मौसम होता है, लेकिन जब हम बाहर निकलते हैं ये बारिश को पता चल जाता है कि ये लोग अभी बाहर निकलने वाले हैं। तो अभी मेरे जाने का टाइम हो गया है। इस तरह से जब हम निकलते हैं तब ये बारिश भी आ ही जाती है। जब जब हम घर से बाहर निकलते हैं बारिश भी हमारे साथ ही आती है। कब से हम चले ही जा रहे हैं, लेकिन हमारा वाटरफॉल अभी तक नहीं आया। और कितनी दूर है भाई? भाई बोल रहा है आ गया, लेकिन मुझे दिख तो नहीं रहा। कहीं यहाँ पे इतना दूर आके पोपट ना हो जाए हमारा। अरे भाई बहुत ही फिसलन भरा रास्ता है। रोहन भाई के सामने कोई बोल सकता है का? तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं वाटरफॉल के पास और वहां ऊपर से हम नीचे उतरे और उतरते उतरते मेरी हालत टाइट हो गई। मैं गिरा भी कैसे, मेरा पैर फिसल गया था। ये देखो पूरा गंदा हो गया हूँ मैं। ये पूरे पत्थर है तो थोड़ा संभाल के चल के जाना पड़ेगा। अगर इस बार गिरा तो मेरे हाथ में गोप्रो है, गोप्रो भी टूट सकता है और मेरी हड्डियां शायद टूट सकती है। फिसलन भरा रास्ता है, इसलिए एक एक कदम फूक के रखना पड़ रहा है गाइस। इधर से जाना है।
ये है सामने छोटा सा वाटरफॉल। ये देखो गाइस, मेरी आवाज़ भी अब तक नहीं पहुंच रही होगी। ये ऊपर से ऐसा कुछ दिख रहा है। तो अभी हम नीचे उतरने वाले हैं। गाइस, बहुत ही तेज पानी गिर रहा है, इसलिए इसके नीचे नहीं खड़े रह सकते। बहुत ही तेज पानी गिर रहा है, बहुत ही तेज बारिश गिर रही है, इसलिए पानी भी थोड़ा गंदा आ रहा है। साफ पानी होता तो बहुत ही मज़ा आता। सामने भी एक वाटरफॉल है, ऐसा मुझे लग रहा है। आगे बहुत मजा आएगा। वो भाई बता रहा है कि आगे और बड़ा वाटरफॉल है, तो अभी आगे चलते हैं। ये भाई बता रहे हैं आगे बहुत ही बड़ा वाटरफॉल है। आपको भी मजा आएगा और हमें भी मजा आएगा गाइस, लेकिन वहाँ पे नीचे उतरने के लिए थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा। हाय साहब, अगर बारिश नहीं होती तो क्या ही नज़ारा होता गाइस। यार, ओ दिल प्रसन्न हो गया गाइस। बहुत ही अच्छा वाटरफॉल है, बहुत ही बड़ा वाटरफॉल है।